जिसमें ना हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, जिसमें ना हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, रूहे उमम की हयात कश्मकशे इनकलाब। आईने नौ से डरना, तर्ज़े कुहन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में। ये कारवान हस्ती है तेज गाम ऐसा, कौमें कुचल गई हैं जिसकी रवा रवी में। हैं जज्बे बाहिमी से कायम निज़ाम सारे, पोशीदा है ये नुक्ता तारों की जिंदगी। जहाँ में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। Hello everyone, welcome to RawPods, Conversations in Creative Ideas and Expression, hosted by Rawanee. Today's session is the first in a series of sessions that we're having that will focus on the themes in Allama Iqbal's poetry. Today's conversation will be shared in 3 parts. The first of these will talk about Iqbal's message to youth. The second part will focus on the themes of tasawuf and of nature as occur in his poetry. And finally, there will be a conversation between our 3 panel members on, these themes. We have with us today Rafey Zuberi, Ayaz Wasay, and Salma Siddiqui. And I'm your host for today, Muniba Mahmood, on behalf of Team Rawanee. Rafey, I think you've shared quite a vast. You will be speaking to a very vast subject, but to one that is very relevant in our times, possibly even relevant, possibly even a message that was very close to Iqbal's heart. Recently I was reading Iqbal's biography by a writer of Indian origin, Singapore-based writer, Zafar Anjum. Or usme, I was reading this quote, it's a translation, you possibly know the real one, but unhone Javed Nama mein what he said was, I have lost hope in the older men, and I have a message for tomorrow. Therefore, help the youth to comprehend my works and fathom the depths of my thought with ease. And yahi baat aap aaj karne aaye. You're here to share Iqbal's message to the youth, which perhaps is all the more relevant in our present times when we feel a lot of hopelessness at what is going on in our country, political level pe, economic level pe, or social level pe. So, of course, the common man doesn't necessarily handle the reins of politics, but we do handle our social order to a large extent. So, I'll hand over to you to speak to the subject. जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो अयाज साहब ने बहुत सही बात की है। हम बहुत ही लकी हैं इस लिहाज से कि वी हैड दिस वन पर्सन जो कि साइमल्टेनियसली एक बहुत अच्छे फिलोसोफर थे, पोएट, उनकी पोइट्री पे कमांड, उनकी लैंग्वेज पे कमांड बहुत अच्छी थी। फिर उनको एक्सपोजर अपनी सोसाइटी का, इंडो पाक का, फिर ब्रिटिश और फिर जर्मन और सारे इन्फ्लुएंसेस भी आ गए, और उसकी वजह से एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव उनका नैरेटिव है और उनका मैसेज है फॉर एवरी एस्पेक्ट ऑफ आवर रेनेसांस एंड फॉर मुस्लिम लाइफ एंड हाउ टू बिल्ड इट अप एंड ऑल दैट। मैंने आई जस्ट पिक्ड वन टॉपिक व्हिच इज यूथ, वो भी इतना कॉम्प्रिहेंसिव है कि इट वाज अ बिग इशू फॉर मी टू सिलेक्ट. And even today, with 10 areas that I've selected, I've realized that I'll not be able to do justice to any one of them. और मैं जो भी उनके मैसेजेस आपके सामने रखना चाह रहा हूँ वो उनकी शायरी ही से मैंने निकाल के रखे हैं, इसलिए I'll be reading a little bit of, in fact quite a lot of his poetry on this topic. So if I tell you that there are 10 areas जो मैंने identify किए, but they are definitely not all of them. I mean there are many more, but ये 10 वो areas हैं जो कि मुझे लगता है उन्होंने बार बार बोले हैं और बहुत ही उसको intensity के साथ put up किया है. Just to give a little bit of summary, the first one is that you have to give up your comfort and convenience. Nothing will happen without it. Number 2 is that you have to respect everyone, whether it's different religion, different point of view. Respect is the start of everything. The third one, जिस पे अभी आपने भी बात की, is youthful passion or youth over the elderly, passion over rationality and things like that. Number 4 is the agent of change, that the youth has to act as an agent of change. एक और जो उनका पॉइंट है पांचवा, वो है mindfulness of your legacy. इकबाल लिटरली चैलेंज कर रहे हैं यूथ को कि अपनी लेगेसी को जाके देखो, अपनी पेडिग्री को देखो, किधर से आ रहे हो और तुम किधर आ गए हो नीचे,
और वो किस तरह वापस उसको तुमने रीबिल्ड करना है, प्लॉट टू रीबिल्ड योर लेगेसी. नेचर, डिस्कवर गॉड वाया नेचर वाया सॉलिट्यूड इज वन ऑफ हिज फेवरेट टॉपिक्स एज वेल. वो भी जवानों को ये भी कह रहे हैं. खुदी इज वन ऑफ द मोर हाइप्ड अप टॉपिक्स ऑफ हिज. बट खुदी का, इकबाल का जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि हर वक्त अगर आप विक्टिम बने रहेंगे और हर वक्त अगर आप अपनी लो सेल्फ इमेज में फंसे रहेंगे तो आप कभी भी ऊपर नहीं आ सकते. रिसर्च, आई थिंक इकबाल का सबसे बड़ा हर्ट ये था कि जो रिसर्च और परसूट ऑफ रियल नॉलेज वो खत्म हो गई है और रिचुअलिज्म रह गई है और बातें रह गई हैं खाली, एंड ऑल दैट. एंड इज द नेक्स्ट पॉइंट व्हिच इज रिचुअलिज्म. इकबाल की मुल्लाओं से रिलेशनशिप कभी भी अच्छी नहीं रही और बार बार उन्होंने इस टॉपिक को लेके आए हैं कि भाई नमाज एंड एवरीथिंग इज फाइन, रिचुअल्स जरूर पूरे करें, बट इस्लाम इज मच मच बियॉन्ड देन दैट, बियॉन्ड द रिचुअल्स. ठीक है. एंड फाइनल वन व्हिच इज माय फेवरेट टॉपिक इज, एंड आई थिंक अयाज साहब ने भी इसके ऊपर बात की, कि लव ट्रम्प्स एवरीथिंग. दिस इज, ही बिलीव्स कि अगर इश्क है और अगर रियल परसूट ऑफ पैशन है तो आई थिंक दैट मौज़े फन किया है खूने जिगर से नमूद, कि जब तक आप अपना पूरा जिगर का अर्क नहीं डालेंगे एक चीज के अंदर, वो कभी भी जो है वो बड़ी नहीं होगी. तो ये these are the topics I'm mindful of time, so I will try to cover few of them in a little more detail, और कुछ मैं जल्दी से I'll just mention them. Maybe we have some other session later on जिसमें मैं ज़्यादा डिटेल में ये कर लूँगा. तो we'll go to the first one, which is give up comfort and convenience. Nothing can be achieved unless you do this. इसमें सुल्तान टीपू की वसीयत, एक बहुत मशहूर इकबाल की नज़्म है, उसके मैं कुछ शेर आपको सुना रहा हूँ. तू राह नवर्द शौक है मंजिल न कर कबूल. तू राह नवर्द शौक है मंजिल न कर कबूल. लैला भी हम नशी हो तो महमिल न कर कबूल. ए जुए आप बढ़ के हो दरियाए तुंद तेज. साहिल तुझे अता हो तो साहिल न कर कबूल. खोया ना जा सनम कदाए कायनात में. महफिल गुदास गर्मिए महफिल न कर कबूल. सुबह अजल ये मुझसे कहा जिब्राइल ने, जो अक्ल का गुलाम हो वो दिल न कर कबूल. So I mean, simply put, the words are very self-explanatory. कि जो राह नवर्द शौक है, तुम शौक की मंजिल के ऊपर चल रहे हो तो मंजिल भी अगर तुम्हें मिल जाए तो वो कबूल नहीं करो, क्योंकि तुम्हारी राह ही, your struggle is the main thing, not your destiny. Okay, and similarly दरियाए तुंदो तेज का जो मजा है वो साहिल में कैसे मिल सकता है. तुम्हें अगर साहिल की तमन्ना है तो तुम एंटर ही ना हो स्ट्रगल के अंदर. ठीक है. एंड सिमिलरली महफिल गुदास, गर्मी है महफिल न कर कबूल. महफिल में जो है, जो गर्म और नर्म महफिल है उसमें अगर पड़ जाओगे तो फिर आगे तुम्हारी स्ट्रगल फिर रह जाएगी. सो आई मीन दिस इज हिज पोइट्री इज वेरी वेरी क्लियर अबाउट इट कि जब तक एफर्ट और स्ट्रगल नहीं करोगे, जब तक कन्वीनियंस और कंफर्ट से बाहर नहीं निकलोगे, और यही हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम है. और इसी वजह से मैंने इसको सबसे पहले रखा है कि हमारे यहाँ टैलेंट भी है, इंटेलिजेंस भी है, वी हैव गुड पीपल, सिंसियर पीपल, लेकिन वो अपनी कंफर्ट से और अपनी कन्वीनियंस की लाइफ से बाहर नहीं निकलते. ठीक है. विल गो टू द सेकंड वन व्हिच इज, आई मीन इकबाल ने का एक शेर है जो मेरे फेवरेट तरीन अशार में से एक है, जहाँ पे इकबाल कहते हैं कि रिस्पेक्ट से ही सारा काम शुरू होता है. यू फर्स्ट हैव टू रिस्पेक्ट एवरीवन. इवन योर जो मोहब्बत है, जो इश्क जिसकी हम आगे बात करते हैं, वो भी रिस्पेक्ट से शुरू होती है. रिस्पेक्ट पीपल हु आर एल्डरली, रिस्पेक्ट पीपल हु आर इन देयर स्ट्रगल्स एंड एवरीथिंग, एंड दैट्स द स्टार्ट ऑफ एवरीथिंग. आई हैव जस्ट कपल ऑफ शेयर्स बाय इकबाल ऑन दिस. खामोश है दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा. खामोश है दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा. अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में. I mean, this line is the one that motivates me a lot, कि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में. And I think this is where इकबाल literally, जिसे उर्दू में कहते हैं कूजे में दरिया बंद कर दिया है, कि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में. अगर आपने मोहब्बत और किसी को भी कोई भी परसूट, अपनी पैशनेट परसूट करनी है, तो you have to start with respect of the situation, of the elderlies, of people who are fellow strugglers. The third one is, I think यूथ के ऊपर जो नज़्म हम सबको पढ़नी चाहिए, उसको पढ़ने में मज़ा भी बहुत आता है क्योंकि वो इतनी इतनी मेलोडियस नज़्म है इकबाल की. वो साकी नामा है. साकी नामा में इकबाल ने बहुत ही क्लियरली, आई थिंक जुनून ने भी उसको अपने सॉन्ग्स में भी इस्तेमाल किया बिकॉज ऑफ इट्स मेलोडी एंड एवरीथिंग. उसके कुछ लाइंस हैं जिससे आप पता लगता है कि इकबाल बिलीव्स कि यूथ जो है वो सरदार होने चाहिए
और जो हमारे मोर एल्डर पीपल हैं, दे शुड प्रोवाइड द डायरेक्शन एंड गाइडेंस, बट उनको यूथ को उनके पैशन की वजह से लीडरशिप में आने देना चाहिए। तो द फ्यू लाइंस फ्रॉम साकीनामा। बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राग का ढेर है। शराबे कोहन फिर पिला साकिया, वही जाम गर्दिश में ला साकिया। मुझे इश्क के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक जुगनू बनाकर उड़ा। खैरत को गुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। हरी शाख मिल्लत तेरे नम से है, नफ्स इस बदन में तेरे दम से है। तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तज़ा सोज़े सिद्दीक दे। सो बेसिकली द पॉइंट इज कि अगर आप यूथफुल नहीं हैं तो तड़पने फड़कने की तौफीक तो नहीं हो सकेगी आपको, and that's where I think the passion and the energy that the youth bring in, and I think that's what Iqbal is telling us, that that's why the youth of the country should come in the leadership. जवानों को सोजे जिगर बख्श दे, मेरा इश्क मेरी नजर बख्श दे. I mean, Saki, now I can go on and on. There are many such verses on this one, but Iqbal is very, very clear कि इश्क जो है वो इकबाल की नज़र में अक़ल से बहुत आगे है, और यूथ में वो इश्क और पैशनेट परसूट ज़्यादा होती है, और इस वजह से यूथ शुड कम इनटू द मेन। आप एक मिसाल मैं देना चाह रहा हूँ, पीसीबी जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है उसके हालात देख लें कि हमारे पास इतने पुराने पुराने बूढ़े लोग हैं, और उसकी वजह जैसे ही हमारे पास एक यंग बंदा आया वसीम खान, एक पूरे क्रिकेट बोर्ड की जो डायरेक्शन थी वो बदल गई। दिस इज हाउ वी हैव टू स्टार्ट लुकिंग एट इनटू ब्रिंगिंग यूथ इन द forefront. The next one is change. I mean, a lot is said by Iqbal. I will just keep it very short. The struggle is ongoing. There are continuously changing situations. इकबाल की एक शेर है, जहां में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले, which means के the change, it is like you have to adopt to whatever situation it is. तेरी दुआ से क़ज़ा तो बदल नहीं सकती, मगर इससे ये मुमकिन है कि तू बदल जाए। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं कि ये चार सू बदल जाए। तेरी दुआ है कि हो तेरी आरज़ू पूरी, मेरी दुआ है तेरी आरज़ू बदल जाए। So I mean, change. Iqbal is mindful that change is a reality, change is inevitable, and we have to, a youth has to lead that change. Now the fifth one is beware, or be mindful of your legacy. Where are you coming from, and where you actually are? And he's reminding you कि तुम्हारी pedigree क्या है, तुम्हारी lineage क्या है, तुम कहाँ से आ रहे हो, ठीक है ना। और आई मीन आपको एट टाइम्स लगेगा इकबाल नेगेटिव हो रहे हैं यहाँ पे, लेकिन वो नेगेटिव इसलिए हो रहे हैं कि वो आपको झंझोड़ने के लिए नेगेटिव हो रहे हैं कि आई मीन लुक एट वेयर यू कमिंग फ्रॉम और किधर पहुंच गए हो। तो इकबाल की बड़ी अगेन एक बहुत ही मेरी फेवरेट नज़्म है, इसका नाम है खिताब ब जवानान इस्लाम। इसमें इकबाल के कुछ सिलेक्टेड शेर में आपको बता रहा हूँ जस्ट टू शो के हाउ इज ही लुकिंग एट दिस। कभी ये नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, कभी ये नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा। तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरे दारा। गदाई में भी वो अल्लाह वाले गुयूर थे इतने, कि मुन्निम को गदा के डर से बख्शिश का न था यारा। गर्ज में क्या कहूँ तुझसे कि वो सहरा नशी क्या थे, जहांगीर और जहांदार और जहां बान और जहां आरा। तुझे आबा से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती, तुझे आबा से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती, कि तू गुफ्तार वो किरदार, तू साबित वो सैयारा। गंवा दी हमने असलाफ से जो मीरास पाई थी, सुरैया से ज़मीं पर आसमां ने हमको दे मारा। हुकूमत का तो क्या रोना कि वो एक आर्जी शय थी, नहीं दुनिया के आईने मुसल्लम से कोई चारा। एंड दिस इज द लास्ट शेयर ऑफ दिस नज़्म, जिसमें इकबाल ये अपना हर्ट बयान कर रहे हैं। मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की, मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की, जो देखें उनको यूरोप में तो दिल होता है सिपारा। I mean, it's very hurtful. You feel the pain that इकबाल is going through कि जो मुसलमानों की रिसर्च थी, जो मुसलमानों ने फिलॉसफी में, केमिस्ट्री में, एस्ट्रोनॉमी में, जिस तरह का फिजिक्स में जिस तरह का काम किया हुआ था, उस पर जो किताबें लिखी गई हैं, उन किताबों से यूरोप की रेनेसां की बुनियाद पड़ गई,
स्पेन के थ्रू वो सारी नॉर्थ अफ्रीका और यूरोप में वो इल्म पहुंच गया, और उन्होंने अपनी डार्क एजेस को चेंज कर लिया, लेकिन हमने वहां से वो सब इल्म ज़ाय कर दिया। वो किताबें यूरोप की लाइब्रेरीज में नजर आती हैं, वो उनसे इस्तेफादा करते हैं, उनको इस्तेमाल करते हैं, जबकि हम जो हैं वो बस हम अपनी रोना ही रोते रहते हैं और हम कहीं भी पहुंचे नहीं हैं अभी तक। So I think this is that's why he's continuously bringing the matter of legacy, कि अपनी legacy को समझो, अपनी pedigree को समझो, and plot to get back there. The sixth one is, which is I think आयाज साहब ने भी इसका जिक्र किया, कि जो इकबाल की नेचर का साथ लव है, जो उनकी सूफियाना नेचर थी, उसको उन्होंने डिस्कवरी ऑफ गॉड से लिंक किया हुआ है। कि मतलब नेचर और सॉलिट्यूड इकबाल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। उन्होंने यूथ को भी बार बार इसकी तरगीब दी है कि आई मीन नेचर, गेट क्लोजर टू द नेचर एंड डिस्कवर गॉड थ्रू दिस, एंड दैट्स व्हाई लेट्स से स्मॉल वन ऑफ स्मॉल कथा इस टॉपिक के ऊपर है कि फिर चिरागे लाला से रोशन हुए कोहो दमन, फिर चिरागे लाला से रोशन हुए कोहो दमन, मुझको फिर नगमों पे उकसाने लगा मुर्गे चमन। फूल हैं सहरा में या परियां कतार अंदर कतार, ऊदे ऊदे नीले नीले पीले पीले पैरहन। बरगे गुल पे रख गई शबनम का मोती बाद सुबह, और चमकाती है इस मोती को सूरज की किरण। हुस्न बेपरवाह को अपनी बेनकाबी के लिए, हो अगर शहरों से बन प्यारे, तो शहर अच्छे के बन। तू अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। I mean, one of the most beautiful qatas of Iqbal, again telling people to go into, solitude, to ponder basically, and to think and discover God by the, presence of nature around them. I have three more, so I will just be quick about it. खुदी के बारे में already काफी बात हो गई है, तो I will not talk a lot about it. The only thing I think जो अभी के सियासी हालात हैं उसके हिसाब से इकबाल ने एक बहुत ही मार्कतुल आरा गज़ल लिखी है। उसके कुछ शेर हैं जो खुदी के टॉपिक से लिंक्ड हैं, कि अगर मतलब सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है तो कोई फायदा, तो बादशाही का भी कोई फायदा नहीं है, ऐसी हुकूमत का कोई फायदा नहीं है जो दूसरों को खिराज देती है, जो बाहर के लोगों के सामने सर निगूं करती है। ऐसी लोगों का, ऐसी हुकूमत का भी कोई फायदा नहीं है। तो इकबाल की एक गजल है कि निगाह फ़िक्र में शाने सिकंदरी क्या है, निगाह फ़िक्र में शाने सिकंदरी क्या है, खिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या है। I mean, this is our next government. This is exactly what it's going to be. निगाह फ़ख्र में शान सिकंदरी क्या है, खिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या है। बुतों से तुझको उम्मीदें खुदा से नौमीदी, बुतों से तुझको उम्मीदें खुदा से नौमीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। किसे नहीं है तमन्नाए सरवरी लेकिन, किसे नहीं है तमन्नाए सरवरी लेकिन, खुदी की मौत हो जिसमें वो सरवरी क्या है। सो आई मीन, इससे ज़्यादा डायरेक्ट इकबाल नहीं हो सकते आपको ये बताने के लिए ऐसी हुकूमत का कोई फ़ायदा नहीं है जो दूसरों को टैक्स देती है, जो दूसरों से डिक्टेशन लेती है। ऐसी सिकंदरी, ऐसी कैसरी, ऐसी सरवरी, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। एंड आई थिंक दिस इज़ व्हाट आवर नेक्स्ट regime gonna be, and sad, but this is where we are, and Iqbal has already told you it's absolutely useless for any nation. Next one is education research, and that's the key to success. इकबाल के बहुत सारे शेर हैं, I'll keep it to a few. इकबाल को इस बात का बहुत ज़्यादा अफसोस था कि मुसलमानों ने साइंटिफिक परसूट छोड़ दिए, और वो आई मीन जज्बे, और उसमें तो हैं अभी भी, दिस इज 1930s वी आर टॉकिंग अबाउट, रिचुअल फॉलो भी कर रहे हैं इस्लाम, मस्जिदें भी भर जाती हैं सब कुछ, लेकिन जो साइंटिफिक परसूट थी और नॉलेज की परसूट थी वो ख़त्म हो गई है। तो उसके ऊपर इकबाल की एक गज़ल है, उसके चंद शेर, फॉर एग्जाम्पल, ला फिर वही बादा व जाम ऐसा की। बाल जिब्रील की गज़लें बाय द वे, इकबाल का फाइनेस्ट वर्क जो है वो बाल जिब्रील की गज़लों में है, और अगर आपको इकबाल को थरोली एंजॉय करना है तो आप बाल जिब्रील की गज़लें ज़रूर पढ़ें। ला फिर वही बादा व जाम ऐ साकी, हाथ आ जाए मुझे मेरा मुकाम ऐ साकी। 300 साल से हैं हिंद के मैखाने बंद। 300 years, guys. 300 years is a lot of time. 300 साल से हैं हिंद के मैखाने बंद, अब मुनासिब है तेरा फैज़ हो आम ए साकी। शेर मर्दों, and this is the शेर which describes Iqbal's message on pursuit of knowledge and education. शेर मर्दों से हुआ बेशय तहकीक तही,
शेर मर्दों से हुआ बेशय तहकीक तही, रह गए सूफी व मुल्ला के गुलाम है साकी। आई मीन दिस सेज इट ऑल। आई मुझे समझाने की भी बोलने की भी जरूरत नहीं है कि अगर बेशय जो पहले जो ब्रेव होते थे, द ब्रेवरी का जो कोर था वो तहकीक में लिंक था। यानी यू वर ब्रेव बिकॉज हाउ मच यू न्यू, राइट। जितना आपकी नॉलेज और आपकी जो वो है, योर तहकीक से जो आपने चीजें निकाली हैं उससे आप ब्रेव होते थे। शेर मर्दों से हुआ बेशय तहकीक तही, राइट। यानी जो ब्रेव हार्टेड थे उन्होंने बेसिकली रिसर्च करना और एजुकेशन की परसूट छोड़ दी, राइट। और उसी वजह से रह गए सूफी और मुल्ला के गुलाम। ऐसा आई थिंक दिस इज सैड बट ट्रू अगेन कि जब तक रिसर्च एजुकेशन साइंस एंड टेक्नोलॉजी को नहीं लाएंगे, और ये हमारे मुल्लाओं का हमारे आलमीन का काम है कि वो लोगों को वापस लाएं और बताएं कि इस्लाम का मतलब एजुकेशन और मॉडर्न एजुकेशन की परसूट भी है। आई विल जस्ट कीप द लास्ट वन जो है कि रिलीजियस रिचुअलिज्म। इकबाल ने बेतहाशा चीज़ें लिखी हुई हैं। आपने जवाब शिकवा और शिकवा भी पढ़ी हुई होगी कि रिचुअल्स की वजह से जो है मुसलमान बहुत पीछे रह गए हैं। कि रिचुअल्स में कोई खराबी नहीं है, मगर सिर्फ रिचुअल्स में बिलीव करना और सिर्फ 4 दफ़ा माथे ज़मीन पे टेक लेना और रोज़ा रख लेना दौलत पे समझना कि यही सब कुछ है, आई थिंक दैट्स वेयर इकबाल को बहुत ज़्यादा इख्तलाफ था। तो आई विल जस्ट कीप एक इसका छोटा सा पैराग्राफ है। जिसकी अमल है बेगरस, उसकी जजा कुछ और है। हूरो ख़याम से गुज़र, बादा व जाम से गुज़र। कोह शगाफ तेरी ज़रब, तुझसे कुशाद शर्क़ व ग़र्ब। तैग़े हिलाल की तरह ऐशे नयाम से गुज़र। तेरा इमाम बेहुज़ूर, तेरी नमाज बेसुरूर। तेरा इमाम बेहुज़ूर, तेरी नमाज बेसुरूर। ऐसी नमाज से गुज़र, ऐसे इमाम से गुज़र, राइट। इसी तरह इस राज से वाकिफ है न मुल्ला न फ़कीह, वहदत अफकार की बेवहदत किरदार है खाम। कौम क्या चीज़ है, कौमों की इमामत क्या, इसको क्या समझेंगे ये बेचारे 2 रकत के इमाम। सो आई मीन इट्स वेरी वेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी के इकबाल कह रहे हैं कि आई मीन अगर नमाज से सुरूर नहीं आता, और अगर तुम्हारा दिल और दिमाग और जान उसके अंदर नहीं है, तो ऐसी नमाज सिर्फ रिचुअल ही रह जाती है। और ऐसे इमाम जो तुम्हें इस्लाम की जो होलिस्टिक पूरी वो है उस पर नहीं लाते और सिर्फ रिचुअल पे ही तुम्हें रखते हैं कि शलवार जो है वो ऊपर हो गई है टखनों से कि नहीं है, या दाढ़ी कितनी बड़ी है कि नहीं है, या हिजाब किस तरीके पूरा किया है कि नहीं किया, इस पे ही फंसे हुए हैं। और इस्लाम की जो आफाकी अपील है उसके मैसेजेस तुम्हें नहीं देते और उसकी तरफ नहीं लेके जाते, तो उसका फिर उन इमामों का कोई फायदा नहीं है। द लास्ट वन इज इश्क। एंड इश्क के ऊपर तो इकबाल का आई मीन सारा कलाम इकबाल का इस टॉपिक पे है। आयाज साहब ने भी बड़े अच्छे तरीके से इसको पुटअप किया है। सारा कलाम इकबाल का इश्क के ऊपर है। आई मीन आई कैन से अ फ्यू के अगर आप बिल्कुल ही खूने जिगर नहीं डाला हुआ आपने अपनी परसूट्स के ऊपर, तो फिर आप जो हैं, और इस पे मैं पूरा आई विल नॉट बी एबल टू रीड अ लॉट, लेकिन आपको मैं कह रहा था कि आप मस्जिद कुर्तुबा एक नज़्म है इकबाल की, वो ज़रूर पढ़ें, जो इश्क के मौजू के ऊपर है। थोड़ी सी बड़ी है लेकिन उर्दू की खूबसूरत तरीन नज़मों में से एक है, जिसका मेन टॉपिक ये है कि इश्क के बगैर जो है वो कुछ भी आगे काम नहीं बढ़ सकता। जब इश्क सिखाता है आदाब खुदागाही, खुलते हैं गुलामों पर इसरार शहनशाही। अत्तार हो, रूमी हो, राजी हो, गजाली हो, कुछ हाथ नहीं आता पे आए सहरगाही। इसी तरह से इश्क से पैदा नवाए जिंदगी में ज़ेरो बम, इश्क से मिट्टी की तस्वीरों में सोजे दम बदम। I mean, the look at the istara and the symbolism that इकबाल is using. और जो अगला शेर है वो इकबाल के फाइनेस्ट शेर अशार में से है, क्योंकि वो the way he is describing इश्क is just I mean unbelievable. इश्क से पैदा नवाए जिंदगी में ज़ेरो बम, इश्क से मिट्टी की तस्वीरों में सोजे दम बदम। आदमी के रेशे रेशे में समा जाता है इश्क, आदमी के रेशे रेशे में समा जाता है इश्क। शाख गुल में जिस तरह शाख गुल में जिस तरह बादे सहर गाही का नम। आई मीन दिस इज अनबिलीवेबल। बहुत ही खूबसूरत तरीके से इकबाल ने लिखा है। सो आई मीन नक्श है सब ना तमाम खूने जिगर के बगैर, नगमा है सौदाए खाम खूने जिगर के बगैर। So I'll stop here. I mean, I can go on. This is such a favorite topic. I can go on and on. So basically, इश्क का तो इसलिए मैंने आखिर में रखा था कि इकबाल के कलाम का जो अगर 2-4 की टेक आउट्स निकालने हो तो वो ये कि पैशनेट परसूट।
अगर आपने कोई चीज शुरू की है तो यू हैव टू हैव योर होल हार्ट एंड सोल बिहाइंड इट, तभी वो चीज आगे बढ़ेगी, अदरवाइज वो रह जाएगी। इश्क ही था, इश्क खुदाबंदी ही था कि जो इसने गुलामों को उठा के और सारी दुनिया का 500-700 सालों तक हाकिम बना दिया था। इश्क के बगैर, वो प्रॉफिट के साथ जो इश्क है, जो जो इश्क खुदा है, जो आपका अपने फन के साथ इश्क है, यही वो तमाम चीजें हैं जो आपको आगे लेके जाएंगी। अगर आपने इश्क नहीं है, अगर आप सतही तरीके से सुपरफिशियली एक चीज पे काम कर रहे हैं, तो यकीन माने कि आप सक्सेसफुल नहीं हो सकेंगे।